الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم فمن زهزه
أُزْجِيَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. معزز حاضرین جمعہ, ہر قسم کی تعریف و توصیف, حمد و ستائش, کبریائی اور بزرگی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و سزاوار ہے, جو سارے جہانوں کا خالق و مالک ہے, مربی اور پالنہار ہے. بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو اس کے آخری نبی و رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرات, گزشتہ ہفتے سوشل میڈیا پہ خبر بڑی تیزی کے ساتھ گردش کرتی ہوئی نظر آئی کہ دنیا سے ایک بہت بڑا حکمراں, ایک بہت بڑا سلطان رخصت ہو گیا. آپ نے یہ خبر سنی بھی ہوگی, پڑھی ہوگی, تصویروں کے حوالے سے بھی بہت کچھ سمجھنے کی کوشش کی ہوگی. ایک تصویر جس نے لوگوں کو بہت آکرشت کیا اور اپنی طرف لوگوں کی توجہ مبذول کرائی. ایک طرف دنیا کا سب سے عظیم ٹاور جسے دنیا برج خلیفہ کے نام سے جانتی ہے, اور جس سلطان اور جس حکمران کے نام سے یہ ٹاور منسوب ہے, دوسری طرف اس کی چند گز کی مٹی کی قبر ہے. یہ دونوں تصویریں بہت کچھ بیان کرتی ہیں. ایک ایسا حکمراں اور بادشاہ جس کو اللہ نے بے پناہ دولت سے نوازا تھا, اس کے پاس وسائل فراواں کی کمی نہیں تھی. دنیا کا چوتھا امیر ترین انسان اور 24 با اثر عالمی شخصیات میں سے ایک, متحدہ عرب امارات کا حاکم شیخ خلیفہ بن زائد بن سلطان آل نہیان, ان کی وفات ہوئی. سلطان خلیفہ بن زائد, جن کے نام سے برج خلیفہ منسوب ہے, میں نے بتایا آپ کو کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا ٹاور ہے, تقریباً 180 منزلے کی عمارت. یہ پہلے برج دبئی کے نام سے جانا جاتا تھا. اس ٹاور کو بنانے میں چونکہ خلیفہ بن زائد نے بے پناہ دولت خرچ کی تھی اور مالی تعاون پیش کیا تھا جب مال کی ضرورت پڑی تھی, اس وقت خلیفہ بن زائد نے اپنے دہانے کھول دیے تھے خزانے کو, اس وجہ سے بعد میں اس ٹاور کو ان سے منسوب کر دیا گیا, وہ برج خلیفہ ہو گیا. اور یہی نہیں, اس حاکم اور بادشاہ کے پاس ایک اور بھی ریکارڈ ہے, دنیا کی سب سے مہنگی یاٹ یعنی کہ سمندری کشتی 180 میٹر لمبی اور تقریباً 600 ملین ڈالر سے تیار کی گئی یہ کشتی جو سیر و تفریح کے لیے, اس سے مہنگی کشتی کسی کے پاس نہیں تھی, جس کو یاٹ کہا جاتا ہے اور عربی میں اس کو یخت کہا جاتا ہے. یہ ساری دولت, یہ سارے اسباب فراواں, یہ مال و منال چھوڑ کے ایک سلطان رخصت ہو گیا.
हालांकि ये सुल्तान वो नहीं था। जो लोग दौलत को सैंत सैंत के बटोर बटोर के रखते हैं या रियाया पे जुल्म करते हैं, सुल्तान इतना बुरा आदमी भी नहीं था। बेपनाह इंसानों इंसानियत पे खर्च करने वाला, खिदमत खल्क के लिए बेपनाह दौलत लुटाने वाला बादशाह था, और ख़ास तौर से गरीब ममालिक पे तो बेपनाह ये खर्च किया करता था। मेरे भाइयों, इस अजीम हुक्मरा की मौत ने पूरी दुनिया को झिझोड़ के रख दिया और हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया कि इसकी मौत में बहुत सारी इबरत है, हमारे लिए नमूने हैं कि मेरे भाई, ये दुनिया जो इतनी हसीनो जमील है, ये हसीनो जमील दुनिया, ये बारौनक बाजार, ये चमचमाती हुई गाड़ियाँ, ये लहलहाती हुई खेतियाँ और ये फलक बोस इमारतें, ये आलीशान बंगले, ये टावर, ये वसीओ अरीश शाहराहें और कुशादा सड़कें, ये हंसते मुस्कुराते कहकहे बिखेरते इठलाते बलखाते हुए लोग, ये जर्क बर्क लिबास मलबूसात, ये खनखनाते हुए गहने और जेवरात, ये फलों और फूलों से लदे हुए बागात, नज़र को खीरा करती हुई ये तहजीब, ये सैरो तफरीह के सामान, ये खेल कूद के और लहवो लईब के आलात। मेरे भाइयों, दुनिया का कोई इंसान नहीं चाहता कि उससे ये नेमत छिन जाए, कोई नहीं चाहता कि ये जिंदगी जल्दी खत्म हो जाए जो नेमतों भरी है। हर आदमी नेमतों से लुत्फंदोज होना चाहता है, ये इंसान की फितरत में दाखिल है। कुरान ने इसका नक्शा खींचा है। ज़ुय्यना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसाई वल बनीन والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث। लोगों के लिए मरगूब चीज़ों की मोहब्बत, जैसे औरतों की मोहब्बत, औलाद से मोहब्बत, सोने चांदी के ढेरों से मोहब्बत, निशान ज़दा घोड़ों से मोहब्बत, मवेशियों से मोहब्बत, खेतियों से मोहब्बत, ये लोगों के लिए मुज़य्यन कर दी गई हैं, दिलों में रचा और बसा दी गई हैं। इन चीज़ों से हर आदमी मोहब्बत करता है, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं ये दुनिया की ज़िंदगी का सामान है और बेहतरीन अंजाम अल्लाह के पास है। ये असल कामयाबी नहीं है कि हमने दुनिया की बेपनाह दौलत बटोरने में कामयाबी हासिल कर ली है। अगर हम आखिरत को संवारने में पीछे रह गए हैं तो ये असल कामयाबी नहीं है। असल कामयाबी का राज क्या है, कुरान बयान करता है। फमन ज़ुहज़िया'निन नारि वउद्खिलल जन्नत, जहन्नम से दूर कर दिया गया और जन्नत में दाखिला नसीब कर दिया गया, हकीकत में वो कामयाब हो गया। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी ये महज एक नजर का फरेब और धोखा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। मेरे भाई, ये दुनिया जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये दुनिया की नेमतें हमेशा रहने वाली नहीं है, ये दुनिया की रंगीनियां, ये जर्क बर्क दुनिया जो हमें लुभाती है, लालच दिलाती है, इस दुनिया की तरफ मायल होना तो आसान है, लेकिन इसके चंगुल से बच पाना और इसके दामे तजवीर से अपने आप को महफूज कर पाना बहुत मुश्किल है।
कोई नहीं कहता कि आदमी दुनिया न कमाए, दुनिया तो कमाना है, इसके बगैर ज़िंदगी बसर नहीं हो सकती, ज़रूरियात की तकमील नहीं हो सकती। लेकिन आदमी सिर्फ माल और दौलत का गुलाम हो जाए, दुनिया ही को वो अपना हदफ, अपना टारगेट, अपना निशाना समझ ले, ये मायूब है। दुनिया कमाने पर कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। दौलत की ज़रूरत मेरे भाई सबको है, लेकिन कामयाब वो है जो दुनिया में रहते हुए, दुनिया में जो मेहनत करता है, दौलत कमाता है, लेकिन निगाह उसकी आखिरत की तरफ होती है, वो टारगेट अपना, हदफ अपना, मकसद अपना वो आखिरत को बनाता है। इसलिए कि दुनिया ये ज़रूरत है, ये मकसद नहीं है, मकसद जो है वो आखिरत है, मकसद आखिरत है। इसीलिए कहने वाले ने कहा था कि जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। जहां में है इबरत के हरसू नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंग बूने, मगर तुझको अंधा किया रंग बूने, कभी गौर से ये भी देखा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब है सुने। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। मिले खाक में अहले शां कैसे कैसे, हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, मकी हो गए लामका कैसे कैसे, जमी खा गई आसमां कैसे कैसे। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। मेरे भाइयों, वो लोग गफलतों में हैं जो सिर्फ दुनिया से मोहब्बत करते हैं, आखिरत को भूल जाते हैं, जो ये फरामोश कर देते हैं कि इसके बाद की जो दुनिया है वो हमेशा रहने वाली है, और ये दुनिया जो है ये एक आरजी ठिकाना, ये मुस्तकिल ठिकाना नहीं है। और मेहनत उस ठिकाने के लिए की जाती है ज्यादा, जो मुस्तकिल हो, जो आरजी ठिकाना हो, उसके लिए आदमी हलालो हराम भूल जाए, आदमी अपने अल्लाह को भूल जाए, अपनी आखिरत भूल जाए, उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं हो सकता है। इसीलिए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर की वो हदीस आप देखें कि फरमाते हैं, ज़रबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला मन किबी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार मेरे मोढ़े पे, मेरे कंधे पे हाथ मारा तवज्जो दिलाने के लिए। जैसे आप किसी की तवज्जो लेना चाहते हैं तो आप उसके कंधे पे हाथ रखते हैं। आपने फरमाया, ऐ अब्दुल्लाह इब्ने उमर, कुन फिद दुनिया कान्नका गरीब, दुनिया में ऐसे रहो जैसे तुम अजनबी हो, औ आबिरो सबील, या जैसे मुसाफिर होता है ऐसे रहो। जरा गौर कीजिए इस नसीहत के अंदर, कायनात के इमाम मदनी सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक चहेते सहाबी को नसीहत कर रहे हैं कि दुनिया में ऐसे रहो जैसे अजनबी होता है। अजनबी आदमी अजनबी जगह पे जाता है तो वहाँ से वो दिल नहीं लगाता, और मुसाफिर मुसाफिर तो बिल्कुल ही नहीं लगाता। कितनी पुरकशिश जगह क्यों ना हो, अगर आदमी सफ़र में है तो आदमी हमेशा यही सोचता है कि उसका काम कब बन जाए, काम कब निपट जाए, और जल्दी से वो अपनी जाए इकामत में आ जाए, जहां वो रहता है वहां आ जाए। मुसाफिर आदमी कहीं भी देर तक ठहरने के लिए तैयार नहीं होता, उसको हालत सफर में नींद भी नहीं आती, खाना भी अच्छा नहीं लगता, वो सोचता है कि कब वो अपने घर लौट आए। हाय हाय, ये दुनिया की ज़िंदगी की बस इतनी हैसियत है। इसीलिए कायनात के इमाम मदनी सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्ते अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं, एक बार मैंने देखा कायनात के इमाम चटाई पे लेटे हुए हैं, और चटाई आपके पहलू में असरअंदाज हो गई है, उसके निशानात पड़ गए हैं, सिर्फ एजार पहने हुए हैं, कमीज़ भी नहीं है, चमड़ी पे चटाई के निशानात नज़र आ रहे हैं। कहते हमने कहा, लौ इत्तखदना लका वतन या रसूल अल्लाह,
कायनात के इमाम, काश कि हम आपके लिए अगर हुक्म देते तो कोई नर्म और गुदास बिस्तर तैयार कर देते, आप उस पे लेटते आराम करते। आपने फरमाया माली वलिद दुनिया, ओ लोगों में दुनिया लेके क्या करूँगा। इन्नमा मसली फिद दुनिया का मसली राकिबिन इस्तज़ल्ला तहता शजरतिन सुम्मा राहा वतरकहा। मेरी मिसाल दुनिया में बस इतनी सी है, उस मुसाफिर की तरह है जो किसी दरख्त के नीचे पड़ाव डालता है, थोड़ी देर सुस्ताता है, आराम करता है और वहाँ से फिर चलता बनता है। कोई मुसाफिर कहीं ठहरता है, धूप तेज होती है किसी दरख्त के नीचे कहीं साया लेने के लिए, तो देर तक नहीं ठहरता, बस थोड़ा सोचता पीठ लगा लूं, थोड़ा थकान दूर हो जाए और फिर वहां से रखते सफर बांध देता है। यह है दुनिया। दूसरी रिवायत में कि हजरत उमर बिन खत्ताब एक बार कायनात के इमाम मदनी सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में गए, देखा आप चटाई पर लेटे हुए हैं, पूरे घर का जायजा लेते हैं, एक बर्तन में कुछ जौ रखे हुए हैं और छत से कुछ चमड़े दबागत दिए हुए वो लटके हुए हैं, पूरे काशाने नबुवी का जायजा लेते हैं, पूरा सरमाया यही है और एक टूटी हुई चटाई है। हजरत उमर बिन खत्ताब रोने लगते हैं। कायनात के इमाम पूछते हैं उमर क्यों रो रहे हो? कहने लगे अल्लाह के रसूल, अब भी उमर न रोएगा तो कब रोएगा? कैसर व किसरा जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं वो दुनिया की नेमतों में खेलियां खेलते हैं, और हमारा कायनात का इमाम जो अल्लाह का महबूब है और अल्लाह का भेजा हुआ आखिरी नबी और रसूल, वो चटाई पे सो रहा है, अब भी उमर न रोएगा तो कब रोएगा? आपने फरमाया अमा तर्जा अन तकून लहुमुद दुनिया वलनल आखिरा। उमर क्या तुम्हें ये बात खुश नहीं करती कि हमारे लिए आखिरत है उनके लिए दुनिया है? कहने लगे अल्लाह के रसूल, मैं खुश हूँ इस बात से कि हमारे लिए आखिरत है उनके लिए दुनिया है, और इसीलिए मेरे भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अद्दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर। दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है, और जिसके लिए दुनिया कैद खाना है तो कैद खाने से कोई जी नहीं लगाता है, वो जी वो लगाए जिसके लिए दुनिया जन्नत है। अब यहाँ पे कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि बहुत से मोमिन होते हैं फिर भी अल्लाह उन्हें नवाज देता है। अल्हम्दुलिल्लाह साहिबे ईमान है, मोमिन है, उसके पास गाड़ी है, घोड़े हैं, बंगले हैं, प्रॉपर्टी है, जायदाद है, वो नाज़ो नेमत में है, तो उसके लिए दुनिया कैदखाना कहाँ है? कैदखाना तो उसके लिए है जो मोमिन है लेकिन वो गरीब है, फ़क्र व फाका से दो चार है, खाने के लिए नहीं है, पहनने के लिए नहीं है, उसके लिए दुनिया कैदखाना हो सकती है। लेकिन जो मोमिन साहिब हैसियत है, साहिब पोजिशन है, उसके लिए दुनिया कैसे कैदखाना है? कैसे समझोगे इस हदीस को? बज़ाहिर तो लगता है कि हाँ यार हदीस तो नहीं समझ में आ रही है, हदीस आसान है। देखिए, जो साहिब ईमान है और अल्लाह ने उन्हें दौलतों से नवाजा है, उनके लिए भी दुनिया कैदखाना दो वजहों से है। पहली वजह, देखिए मोमिन के पास कितनी ही दौलत क्यों ना आ जाए लेकिन मोमिन आज़ाद नहीं होता और अपनी मर्जी का मालिक नहीं होता, उसके गले में लगाम है, वो इस्लाम के हुदूद और शरायत का पाबंद होता है मोमिन, भले वो साहिब हैसियत है, मालदार है, लेकिन वो आज़ाद नहीं है। कुछ हुदूद हैं, कुछ शरायत हैं, पाबंदियां हैं, वो अपनी मर्जी से जो चाहता कर नहीं सकता, भले साहिब हैसियत है, लेकिन वो कुछ बोलना चाहता है, अपनी मर्जी से वो बोल नहीं सकता, बुरा भला नहीं बक सकता है, गाली नहीं दे सकता है, झूठ नहीं बोल सकता, क्यों? प्रतिबंध लगा हुआ है। वो अपने हाथ से किसी को नुकसान पहुंचाना चाहता है, नहीं पहुंचा सकता, इसलिए
पाबंदियां लगी हुई हैं, वो बुराइयों की तरफ चल के जाना चाहता है, वो शावतों के पीछे भागना चाहता है, नहीं भाग सकता इसलिए कि वो अपनी मर्जी का मालिक नहीं है। तो एक तरह से उसके लिए दुनिया कैद खाना है, पाबंदियां, जैसे जेल में बड़ी पाबंदियां होती हैं। एक मोमिन भले साहिब हैसियत हो जाता है लेकिन पाबंदियां लगी रहती हैं, वो आज़ाद नहीं। इसके बरखिलाफ एक काफिर है, जो बोलना चाहे बोल ले, जो करना चाहे करे, जो सुनना चाहे सुने और जो देखना चाहे देखे। हराम हलाल की कोई पाबंदी है उनके वहाँ कि ये जायज़ है ये नाजायज़ है, ये सुनना है ये नहीं सुनना, ये देखना ये नहीं देखना, कुछ नहीं। वो आज़ाद है, उसके लिए जन्नत है। तो एक वजह यह है दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, चाहे भले वो साहिब हैसियत हो जाए। और दूसरी वजह जो दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, अगर दुनिया की ये नेमतें जो एक मोमिन को हासिल होती हैं, अल्लाह बहुत से अपने मोमिन बंदों को भी नवाजता है, तो आखिरत की नेमतों से अगर कंपेयर आप करें, जो आखिरत की हमेशा की नेमतें हैं, अबदी नेमतें हैं, और वो नेमतें जन्नत की, अल्लाहु अकबर, जिसके बारे में कायनात के इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अअदतु लिबादिस्सालिहीन फीहा मा ला अइनुन रात वला उज़ुनुन समियत वला खतरा अला क़ल्बि बशर, मैंने अपने नेक बंदों के लिए जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं, मा ला अइनुन रात, किसी आँख ने देखा नहीं होगा, किसी कान ने सुना नहीं होगा, किसी के दिल और दिमाग में खटका भी नहीं, किसी ने सोचा भी नहीं होगा। तो उन नेमतों से अगर कंपेयर करें दुनिया की इन नेमतों को, तो कोई हैसियत है? कुछ नहीं है। इसीलिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, दुनिया में एक बहुत नाजो नेमत में जो आदमी पला होगा, उसको पकड़ के लाया जाएगा और जहन्नम में एक गोता दे करके उसको निकाला जाएगा, एक डुबकी लगा के। और अल्लाह पूछेंगे, कोई नेमत मिली थी दुनिया में? भूल जाएगा, एक पल में भूल जाएगा, कहेगा नहीं नहीं कोई नेमत मिली ही नहीं, मैं तो हमेशा परेशानी। और एक दुनिया में जो आदमी हमेशा परेशान रहा, खाने को लुकमा नहीं, पहनने को जोड़ा नहीं, बच्चों की तालीम के पैसे नहीं, दवा इलाज का इंतजाम नहीं, हमेशा गरीबी में रहा, मशक्कत में, कुल्फत में, फाका में रहा, उसको अल्लाह जन्नत में एक डुबकी लगा के निकालेंगे और पूछेंगे, हल मर्रा बिका बूसुन कत्तो, दुनिया में कोई तकलीफ तुझे छू के गुजरी थी? किसी तकलीफ का मुंह देखा था? तो आदमी कहेगा, अय अल्लाह, दुनिया में तो कोई तकलीफ मुझे पहुंची ही नहीं। तो मेरे भाई, आखिरत के मुकाबले में देखा जाए, कुछ नहीं है दुनिया, कुछ नहीं है दुनिया। तो इन दो वजहों से मोमिन के लिए दुनिया हमेशा कैद खाना है। हदीस अपनी जगह सही है, साबित है, बस समझ की फेर है, मतलब समझने में थोड़ा लोग गलती करते हैं। तो दुनिया की क्या हैसियत है, क्या पोजीशन है? ये दुनिया, मैंने कहा, ये दुनिया है क्या? मैं अगर अपनी तरफ से तारीफ करूंगा, बात नहीं बनेगी। आइए, दुनिया के मालिक ने दुनिया की तारीफ क्या की है, डिफिनेशन क्या बताया है, जिसने दुनिया को पैदा किया है, सजाया है, संवारा है, इतनी सारी नेमतें दुनिया में भर दी हैं, वही अल्लाह दुनिया की तारीफ कर रहा है। अल्लाह ही से आप दुनिया की तारीफ सुन लीजिए, मैं अपनी तरफ से नहीं बताऊंगा। आइए कुरान पढ़ते हैं, अल्लाह फरमाते हैं, اعلموا انما الحياه الدنيا لعب ولهو وزينه وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد, اے لوگوں جان لو کہ بے شک دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے, انٹرٹینمنٹ کی چیز ہے دنیا, کیا ہے دنیا کی زندگی, پانچ چیزوں میں اللہ نے محصور کر دیا ہے, اعلموا جان لو, الٹیمیٹم, انما بے شک दुनिया की जिंदगी लैबू वलहुन वज़ीना खेल है, और खेल जैसे बच्चों का खेल होता है, छोटे बच्चे जैसे खिलौना खेलते हैं, अलामा कुर्तुबी ने अपनी तफसीर में लिखा है, लैबुन का लैबिस सिबियान, जो बच्चे, छोटे बच्चे जो खिलौना खेलते हैं, खिलौने की कोई हैसियत होती है?
कब टूट जाए, कब बिखर जाए, कोई है हैसियत? तो खिलौना जैसे बच्चों का होता है, वह लहून का लहविल फितियान, और खेल है जैसे नई उम्र के जो बच्चे जो थोड़ा बड़े हो जाते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, वॉलीबॉल खेलते, फुटबॉल खेलते, टेनिस खेलते, न जाने क्या क्या खेलते। तो बच्चों का खिलौना है और बड़े बच्चों का खेल है, ये लईब और लहो। खेल है जो खिलौना है और जो बच्चे खेलते हैं, थोड़ा बड़े बच्चे जो हो जाते हैं, वो जीना। और ये दुनिया क्या है? जीनत की चीज है। देख लीजिए दुनिया कितनी जर्क बर्क है और किस तरह दुनिया हमें लुभाती है, और जीनत की कितनी चीजें दुनिया में मौजूद हैं। तो खेल तमाशा है, जीनत है। वह तफाखुरुम बैनकुम, और आपस में एक दूसरे पर फख्र जतलाने वाली चीज है। वह तकासुरुम फिल अमवाली वल औलाद, और माल और औलाद में एक दूसरे पर कसरत जतलाने वाली चीज है। ये दुनिया है। होता नहीं आदमी कहता है किसी को अल्लाह ने एक दर्जन बटवा दिया, अब वो फख्र करता, हाँ हमसे पंगा नहीं लेना, एक दर्जन है हमारे पास, मार मार के लाठी कमर तोड़ देंगे। फख्र करता आदमी की नहीं करता अपने बेटों पे? अगर दौलत है, माल है, हमारे दादा 70 बीघा पुदीना बोते थे, तुम क्या हमसे बात करो? हमारे पास इतनी फैक्ट्रियां हैं, इतने गोदाम हैं, इतनी जमीनें हैं, तुम 2% का आदमी तो मेरे से क्या बात करेगा? फख्र करते कि नहीं करते लोग? ये है दुनिया, ये कुरान ने कहा है। खेल तमाशा है, लहो लईब है, जीनत की चीज है, और एक दूसरे पर फख्र जतलाने वाली चीज है, माल औलाद में एक दूसरे पर कसरत में आगे निकलने की चीज हमारे पास ये है, तुम्हारे पास कुछ नहीं है। हम महलों में रहते हैं, तुम झोपड़ों में रहते हो। तो मेरे भाई ये 5 चीजें हैं, लईब, लह, जीनत, तफाखुर, तकासुर। बस इतनी सी हकीकत है। और अल्लाह ने फिर इन 5 चीजों को, या पूरी दुनिया को, दुनिया में जितनी नेमतें हैं उनकी मिसाल जो अल्लाह ने पेश की है, अल्लाह कमतल गैसिन अजबल कुफार नबातु, दुनिया की मिसाल, दुनिया की जेब जीनत की मिसाल उस बारिश की तरह है। अजबल कुफार नबातु, बारिश होती है जब खेती ले लहाती है तो किसानों को बड़ा अच्छा लगता है। सुम्मा यही जो फतराह मुस्फर्रा, फिर वो खेती अचानक सूखने लगती है, जर्द पड़ जाती है, और उसके बाद सूख कर चूरा चूरा हो जाती है, उसकी कटाई हो जाती है, खेत पूरा चटियल मैदान हो जाता है। अभी तक खेती ले ले आ रही थी, किसानों को देख देख के बड़ा अच्छा लग रहा था, अब खेती सूख गई और उसकी कटाई हो गई, अनाज और गल्ला घर में आ गया। सुम्मा यकून हुतामा, अब उसकी कटाई हो गई। मेरे भाई बस इतनी दुनिया की हकीकत है, इतनी सी हकीकत है दुनिया। वो फिल आखिरती अदाबुन शदीदुन व मगफिरतुन मिनल्लाहि व रिदवान, अब आखिरत में 2 ही चीजें हैं भैया, अच्छा अमल करके जाओगे तो मगफिरत और रिजवान है, बख्शिश है, और वरना कुटाई है, धुनाई है, पिटाई है, अजाब है। बस इतना समझ लो, 2 ही खेल होगा, या तो मगफिरत और बख्शिश है, और या तो फिर कुटाई है। ये है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी ये मेरे भाइयों नजर का फरेब है, धोखा है। इसलिए दुनिया में हमें ऐसे रहना है कि दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ, बाजार से गुजरा हूँ, खरीदार नहीं। निगाह वहाँ होनी चाहिए, दुनिया में करो मेहनत, तिजारत करो मेरे भाई, बगैर दौलत के पैसों का कोई काम नहीं बनता है मेरे भाई। अगर दौलत है और कमाने वाला नेक है, सुभान अल्लाह, खुशखबरी है ऐसे दौलतमंदों के लिए, निअमल मालुस सालिह मअर रजुलिस सालिह, बंदा अगर नेक है और अच्छे जरिए से माल कमा रहा है तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कितना अच्छा माल है वो कि जिसका कमाने वाला नेक है, कमाने वाला नेक है। तो मेरे भाइयों दुनिया ये बहुत जल्द फना हो जाने वाली
ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है और दुनिया में कदम कदम पे जो इबरतें हैं, जो नमूने हैं और ऐसे ऐसे लोग जो दौलतमंद लोग दुनिया से जाते हैं, इतना बड़ा हाकिम, इतना बड़ा सुल्तान दुनिया से चला गया। मेरे भाइयों, इसकी वफात ने हमें बहुत कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया। तो हमारा हदफ जो है और निशाना वो आखिरत होना चाहिए। दुनिया में रह के हम दुनिया भी कमाएँ, अपने अल्लाह को राज़ी करें, अपने गुनाहों की मगफरत और अपने गुनाहों की बख्शिश के लिए अल्लाह से रोते रहें, गिड़गिड़ाते रहें और माफ़ी मांगते रहें कि मौलाए करीम, ऐ अल्लाह तो हम तमाम भाइयों के ख़ताओं को, गलतियों को माफ़ कर दे। मेरे भाइयों, ये दुनिया बहुत जल्द फना होने वाली चीज़ है। ये दुनिया का मेला तो है चार दिन का, ये दौलत का रेला तो है चार दिन का, ये सारा झमेला तो है चार दिन का। न ये दिन न ये रात बाकी रहेगी, बस अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी। फलक पे जो उड़ते थे जेरे ज़मीं हैं, इसी खाक में दफन कितने हसी हैं। जो कल शाह थे आज वो भी नहीं है, किसी की ना औकात बाकी रहेगी, बस अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी। अल्लाह से दुआ है कि मौलाए करीम हमें दुनिया से ज़्यादा आखिरत में मौला दिल लगाने के हमें तौफीक बख्शे। ऐ अल्लाह तो हमें हमारी मगफरत फरमा और हमें ज़्यादा से ज़्यादा आमाल सालिहा की तौफीक इनायत फरमा। आमीन व तौफीक इल्ला बिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम मुहम्मद बारकल्लाहु लि व लकुम फिल क़ुरआन अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल्लाहि तौफीक हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुन बारकुल फ़ीक। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأكرم.